भक्तजनों, आज मैं आपको सुनाऊंगा श्री बटुक भैरव चालीसा। विश्वनाथ को सुमरे मन, धर गणेश का ध्यान, भैरव चालीसा रचूं, कृपा करो भगवान। बटुकनाथ भैरव भजू, श्री काली के लाल, राजीव पर कर कृपा, काशी के कुतवाल। जय जय श्री काली के लाला, रहो दास पर सदा दयाला। भैरव भीषण भीम कपाली, क्रोधवंत लोचन में लाली, कर त्रिशूल है कठिन कराला, गले में प्रभु मुंडन की माला। कृष्ण रूप तन वर्ण विशाला, पीकर मद रहता मत वाला। रुद्र बटुक भक्तन के संगी, प्रेतनाथ भूतेश भुजंगी। त्रैलतैश है नाम तुम्हारा, चक्रतुंड अमरेश पियारा। शेखर चंद्र कपाल विराजे, स्वान सवारी पे प्रभु गाजे। शिव नुकलेश चंडो स्वामी, बैजनाथ प्रभु नमो नमामि। अश्वनाथ क्रोधेश बखाने, भैरव काल जगत ने जाने। गायत्री कह निमिष दिगंबर, जगन्नाथ उन्नत आडंबर। क्षेत्रपाल 10 पाण का है, मुंजल उमानंद कहलाए। चक्रनाथ भक्तन हितकारी, कहे त्र्यंबक सब नर नारी। संहारक सुनंद तव नामा, करूँ भक्त के पूर्ण कामा। नाथ पिशाचन के हो प्यारे, संकट मेटू सकल हमारे। कृत्यायु सुंदर आनंदा, भक्त जानन के काटहु फंदा। कारण लंब आप भयभंजन, नमो नाथ जय जन मन रंजन। हो तुम देव त्रिलोचन नाथा, भक्त चंदन में नावत ना माथा। त्वम अष्टांग रुद्र के लाला, महाकाल कालों के काला। ताप विमोचन अरिदल नासा, भाल चंद्रमा करही प्रकाशा। श्वेतकाल और लाल शरीरा, मस्तक मुकुट शीश पर चीरा। काली के लाला बलधारी, कहाँ तक शोभा कहूँ तुम्हारी। शंकर के अवतार कृपाला, रहो चकाचक पीमत प्याला। काशी के कुतवाल कहाओ, बटुकनाथ चेटक दिखलाओ। रवि के दिन जन भोग लगावें, धूप दीप नैवेद्य चढ़ावें। दर्शन करके भक्त सिहावे, दारूड़ा की धार पिलावे। मठ में सुंदर लटकत झावा, सिद्ध कार्य कर भैरव बाबा। नाथ आपका यश नहीं थोड़ा, कर में सुभग सुशोभित कोड़ा। कटी घूंघरा सुरीले बाजत, कंचन में सिंहासन राजद। नर नारी सब तुमको ध्यावहीं, मनोवांछित इच्छा फल पावहीं। बोपा है आपके पुजारी, करें आरती सेवा भारी। भैरव भात आपका गाऊं, बार बार पद शीश नवाऊं। आप ही वारे चीजन धाए, एलादी ने रुदन मचाए। बहन त्यागी भाई कहाँ जावे, तो बिन को मोही बात पिन्हावे। रोए बटुकनाथ करुणा कर, गए हिवारे में तुम जाकर। दुखत भाई एलादी वाला, तब हर का सिंहासन हाला। समय ब्याह का जिस दिन आया, प्रभु ने तुमको तुरंत पठाया। विष्णु कही मत विलम्ब लगाओ, 3 दिवस को भैरव जाओ। दल पठान संग लेकर धाया, एलादी को भात पिनाया। पूर्ण आस बहन की कीनी, सुर्ख चुंदरी सिरदर्दीनी। भात भरा लोटे गुणग्रामी, नमो नमामि अंतर्यामी। जय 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 भैरव बटुक स्वामी संकटहार, कृपा दास पर कीजिए शंकर के अवतार। जो ये चालीसा पढ़े प्रेम सहित 7 बार, उस घर सर्वानंद हो वैभव बढ़े अपार। तो ये थी श्री बटुक भैरव चालीसा। ऐसी और चालीसा सुनने के लिए और अनसुने स्रोत सुनने के लिए आप मेरे YouTube चैनल को ज़रूर लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।